कोल्ड कफ बार बार होता है, एक सिंपल घर का नुस्खा है काढ़ा। काढ़ा एक हर्बल मिक्सचर होता है। क्लोव्स, ब्लैक पेपर, सिनेमन, जिंजर जैसे स्पाइसेस से बनता है। ये थ्रोट को सूप करता है, कफ को कम करता है और ब्लॉकेड नोज ओपन करता है। इन स्पाइसेस में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है जो इम्यूनिटी को नेचुरली स्ट्रॉन्ग बनाती है। एक गिलास पानी गर्म करो, उसमें 2 लौंग, 4 से 5 ब्लैक पेपर, एक स्मॉल सिनेमन पीस, अदरक को स्लाइस करो, ऐड करो, 5 से 7 मिनट बॉईल करो, थोड़ा सा हनी डाल लो और ये काढ़ा हो जाएगा रेडी। दिन में 1 या 2 बार सिप सिप करके पियो। सीजनल कोल्ड एंड कफ में काफ़ी रिलीफ देता है। अगर इम्यूनिटी नेचुरली बूस्ट करनी है तो काढ़ा रूटीन में इंक्लूड करो और ऐसी हेल्थी टिप्स के लिए फॉलो करो स्टे हेल्दी विद कमल। थैंक यू।